ये रहे हमारे दो अनमोल रतन, किट्टू एंड सुशांत। सुशांत बहुत गुस्सा हो गया है आज, ये 1 किलोमीटर पैदल चल के आया है, ऐसे मार रहा, रो रहा है देखो। और ये रोने से हंसेगा क्योंकि इसको पता है इसकी रोने वाली वीडियो बन रही है। ये वाटरफॉल आए हुए हम केरला में, क्या मस्त व्यू है। और यहाँ मेरा नहाने का बहुत मन कर रहा है, लेकिन मैं नहाऊंगा नहीं क्योंकि सुशांत को भी नहाना है, लेकिन वो नहाएगा नहीं।